हाँ जय हिंद। सुबह सुबह का टाइम है और मैं रेलवे स्टेशन पे हूँ। अभी 6 बजे, 6:30, 6:45 हो रहा है और मैं देख सकते होंगे कि रेलवे स्टेशन पर हूँ। यहाँ पर यह ट्रेन आ चुकी है। अब मैं इधर से क्या करूँ, हेलमेट है देख लीजिए। अब मैं आया था, अभी जा रहा हूँ, फिर आना पड़ेगा अपने लिए। और टिकट उकट का भी देखना है अपना, क्योंकि आज मुझे भी जाना है। हाँ, ये देखिए अभी यहाँ रेलवे स्टेशन पे हूँ। गाड़ी बैठता हूँ, वो बहन को छोड़ने के लिए लाया था। सुबह सुबह में ऑटो मिल ही नहीं रहा था, आना पड़ गया। अब चले हम फिर से। खूब पैसा लग रहा है भैया, वो पैसा है नहीं। हाँ चलो ठीक है, मेहनत हो रही है और क्या कर सकते हैं। हाँ भैया देखिए, जल्दी जल्दी मैं टाइपिंग किया हूँ। 60 वर्ड पर मिनट का आया है। कितने टाइम का किया हूँ, 300 सेकेंड यानी 10 मिनट का यहाँ पे मैं टाइपिंग किया हूँ। और आपको टाइम दिखा दिया जाए, आप टाइम देख लीजिए जल्दी से। 9:32 हो चुका, 9:30 बज चुका है। जल्दी जल्दी मैं इसलिए कर रहा हूँ, वीडियो को भी अभी करना है। इसके बाद क्या करना है कि हमें तैयार व्यार पूरा करना है, कपड़ा वपड़ा पूरा प्रेस करके निकलना है 12, 12:30, 1 बजे तक मैक्सिमम। तो उसके लिए चलिए मैं जल्दी जल्दी करता हूँ, फिर आगे मिलता हूँ आपसे। 11:19 और मैं जिधर रनिंग करता हूँ उधर आ चुका हूँ। क्यों आया हूँ, क्योंकि जो लेटने के लिए चादर बिछाता था ना, वो क्या है कि उसको फैला करके रखा हुआ था कि सूख जाए, क्योंकि पसीना होता था वहाँ पे, भीगा भीगा हुआ, उसलिए डाला हुआ था। तो अभी फ़िलहाल तो मैं घर पर रहूँगा नहीं, जा रहा हूँ लखनऊ। तो उसके लिए पहले से ही उसको पूरा ले चलूँ घर, क्योंकि अब मैं यहाँ पर रहूँगा नहीं। इन सब चीज़ को, जो अपना जगह है, इन सबको बाय बाय बोलने का समय चुका है अभी कुछ समय के लिए। ये छत पर आ चुका हूँ और आपको दिखाऊँ, ये देखिए फैला करके रखा था। ये छत पे से दिखा दे रहा हूँ, ये देख लीजिए, वहाँ पर हमारा है। अब इसको फोल्ड करके ले लिया, अब इसको ले आके घर पर रख दूँ। और 11:14 हो रहा है अभी समय, अब 15-16 हो गया होगा। अब चलते हैं, अपना कार्य आगे बढ़ाते हैं, सब कुछ सामान पैक करते हैं, क्योंकि कुछ पैक वैक किया नहीं हूँ अभी। ओके, 14:47 स्टेशन पे आ चुके हैं, पहुँचने वाले हैं, जा रहे हैं। सामने है, ये देखिए रेलवे स्टेशन पर समय हो रहा है 14:40। आपको क्लियर विजिबल नहीं होगा, मैं इधर से पीछे आरपीएफ की तरफ से इधर से जा रहा हूँ। देखूँ, ट्रेन तो ऐसे आ चुकी है। अंदर शॉर्टकट गली से चला जाए अंदर। और इधर देखिए आप, उधर ट्रेन लगी हुई है, फुट ओवर ब्रिज से होकर के जाना है। इधर सावधानी से जाइए, बंदर भी हैं, देख लीजिए। अब इतना वजन बैग है, सामान उमान दर्द कर रहा है। आके D3 में बैठ चुके हैं। अब देखा जाए, चला जाए, दिखा देते हैं थोड़ा सा फिर। अब कैमरा बहुत बाद में ही चालू करूँगा। उधर देख लीजिए और इधर देख लीजिए, बस। अब मिलेंगे आपसे बाद में। यह 1 मिनट आप देखिए, ट्रेन का क्या हाल हो रखा है। ये जनरल डब्बे हाल है, देखिए कितना पूरा खचाखच भरा हुआ है। और ये देखिए, मैं बादशाह नगर पर हूँ और अभी मैं आपको टाइम भी दिखा दे रहा हूँ। कितना टाइम हो रहा है और कितने घंटे हमारी ट्रेन लेट है और कितने बजे मैं आ रहा हूँ। अभी लिख रहा है सॉरी हुआ है, नो इंटरनेट। ये देखिए 2 घंटा 58 मिनट बादशाह नगर, इतने घंटे से लेट चल रही है। कौन सी है
कैफियत। और ये हॉर्न दे दी है अब चलने के लिए, निकलने के लिए। चलिए मैं भी अब अपना इंतजाम करता हूँ, ठीक है। 1:31 हो रहा है और अभी मैं, आज 19 तारीख हो गया है, ध्यान रखिएगा 19 तारीख हो गया है। अब मैं ब्रश व्रश कर लूँ, अभी फिट हो जाऊँ। बहुत ज़्यादा लेकिन मच्छर आ रहे हैं, ठीक। और इधर आप देख सकते हैं, वहाँ पे तो आपको टाइम दिख रहा होगा लेकिन नहीं दिख रहा है सही से। चलिए कोई बात नहीं, ब्रश व्रश करते हैं यहाँ पे, फिर मिलते हैं आपसे। तो मुंह धुल चुके, ब्रश कर चुके, अब चलते हैं कुछ नाश्ता कर लेते हैं, यानी बिस्किट उस्किट खा लेते हैं, जो भी है ककड़ी खीरा जो भी रहेगा खा पी करके। ये लेमन मज़ा खा रहा हूँ। और यहीं पे देखिए वहाँ से एग्ज़िट है बादशाह नगर का, और ये प्लेटफॉर्म नंबर 2 दिख रहा है और वो प्लेटफॉर्म नंबर 3 है। उधर से फुट ओवर ब्रिज से जा करके, उधर से जा करके बाहर जाना है। 2:47 हो रहा है और मैं पुल पे फुट ओवर ब्रिज से चल रहा हूँ मेन गेट से बाहर जाने के लिए। हाँ, प्लेटफॉर्म नंबर 1 की तरफ। इधर देख लीजिए, यह है हमारे पास सामान, मैं चप्पल में हूँ और ऐसे हूँ। हाल समय 3:05 हो रहा है और बादशाह नगर ये जो है ना रेलवे स्टेशन बहुत ही बेकार है। मच्छर काट रहे हैं, देख रहे हैं, मच्छर ही मच्छर उड़ रहे हैं, सोने दे नहीं रहे हैं, काट ले रहे हैं चुप चुप। और यह अनाउंसमेंट हो रहा है कि कोई ट्रेन तो आ रही है। देखिए ऐसे हूँ पूरा एकदम, पूरा मच्छरवा एकदम काट रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा है ना बादशाह नगर 109, और उधर इसी पे आ रही, इधर ही कहीं पर। और अभी समय हो रहा है 3:05। फिलहाल 3:30 का टाइम हो रहा है, 3:35 पीछे दिख रहा है। और ये अनाउंसमेंट भी हो रहा है, कोई ट्रेन आ रही तो छोड़िए। मैं 100 रुपये लिया हूँ, उसे चेंज करा लूँ। चेंज कैसे होगा, वैसे तो देंगे नहीं, तो एक नमकीन ले लेता हूँ हल्दीराम का, फिर चलता हूँ सेंटर की तरफ। यहाँ पे बैठी क्या करूँ, और टॉयलेट भी लगा है, और सामने जो टॉयलेट वाला है यहाँ पर देखिए, ये जो है ये बंद करके रखे हुए हैं, है ना, यहाँ पे हल्दीराम वाला। ये भैया हल्दीराम नहीं है, ये कोनो प्रिंती वाला दे दिए हैं, और कम भी है। चलो अब क्या करें, घाटा हो गया। अभी यहाँ से बाहर निकल रहे हैं बादशाह नगर, तो बाहर हूँ। अरे तो बत्ती उत्ती बंद है इसका, लेकिन ये नमकीन ही अच्छा लग रहा है, खा रहा हूँ, ठीक है। और आपको दिखा दे रहा हूँ नज़ारा इधर का, देखिए बादशाह नगर ऐसा। ये जो सामने दिख रहा है मेट्रो स्टेशन, बस 100 मीटर दूर ही है आपके रेलवे स्टेशन से। बस निकलोगे यहाँ पर अपना आ जाओगे, और रोड के उस पार जाओगे, पॉलिटेक्निक के लिए पकड़ के चले जाओ। हाँ भाई साहब, अभी मैं आ चुका हूँ अपने गंतव्य के स्थान पर। यहाँ सामने आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, दिख जाओ भैया, रजत कॉलेज ऑफ एजुकेशन एंड मैनेजमेंट है। और इधर से देखिए कितना ट्रैफिक आ रही है, और इधर सामने हमारा कुछ बोर्ड लगा है, अब दिख रहा है तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। अब हमें यहीं पर जाना है, और एक्रीडेटेड A ग्रेड बाई NAAC के द्वारा। अब हमें क्या करना होगा, अब इसके अंदर है और हमें टॉयलेट भी लगा है, तो हमें टॉयलेट भी करना ज़रूरी है, ठीक है। और ये अंदर का ये देख सकते होंगे ऐसा है, और समय हो रहा है 4:13, 10:14 हो रहा है अभी। और मैं अभी कहाँ पर हूँ, यह इंदिरा नगर हूँ। और क्या हुआ है कि एग्ज़ाम दे चुका हूँ, टाइपिंग टेस्ट हो चुका है। स्पीड का क्या हुआ ना कि अभी स्पीड नहीं बता रहे हैं, उनके सॉफ्टवेयर में कुछ ग्लिच है या जो भी है,
अभी स्पीड नहीं पता चल रहा है, वो साइन करवा के रख ले रहे हैं मैनुअली उसे 5 की वॉट की डिप्रेशन से फार्मूले से निकालेंगे मैनुअली कह रहे थे। अच्छा हुआ है, अब निकल रहा हूँ फ़िलहाल मैं चार बाग, जहाँ मन करे वहाँ आपको दिखाते रहूँगा। और उधर मैं इधर देखिए यहाँ पे जूस बनाने के लिए क्या जूस पी लूँ, ठीक है। और बस, और देख लीजिए इधर इंदिरा नगर पर हूँ। हमारा टिकट तो हो नहीं पाया है, लखनऊ से उड़ीसा तक का पेमेंट फेल हो गया, कट के फेल हो गया है तत्काल वाला। अभी 4 बजे से ट्रेन है, नीलांचल करके है, 12 कितना करके नंबर है उसका। तो मैं सोच रहा हूँ कि तब तक जूलॉजिकल पार्क जू चला जाऊँ, जू घूम करके आऊँ। वही सोचा हूँ हजरतगंज, अब यहाँ से मेट्रो में बैठ रहा हूँ, जा रहा हूँ हजरतगंज, फिर वहाँ से टाइपिंग वाइपिंग हो चुका है टिकट वाला, ठीक है। कहाँ उड़ीसा जाना था ना, उड़ीसा के लिए टिकट कराना था। चलिए बैठ के चलते हैं। पहले कार्ड को रिचार्ज कर लेंगे, पैसा भी चेंज हो जाएगा, 200 का करेंगे तो, क्योंकि 100 रुपये का होता नहीं है, 200 का मिनिमम रिचार्ज होता है। पूरा हालत ख़राब हो जाएगा, उठे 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 लगातार उठा हुआ हूँ। चलो जी भाई साहब, कार्ड को लगाते हैं। 302 रुपया, क्या करूं, एक हाथ में पॉलीथीन है ना, तो इसके वजह से दिक्कत हो रहा है। अंदर आ चुके हैं फिलहाल, इंदिरा नगर। खाली खाली हजरतगंज जाकर उतर चुके मेट्रो स्टेशन पर, जू के लिए जाने के लिए। पीछे देख सकते होंगे, अच्छा यहाँ पे ही दिखा दे रहा हूँ, देखिए मैप के हिसाब से यू आर एट हजरतगंज, और कमरा के हिसाब से इधर देख लीजिए मैं हजरतगंज में हूँ। चलता हूँ लिफ्ट से ऊपर की तरफ, पकड़ कर रखे, और ऐसे ही चप्पल में बढ़िया से हूँ। यह है, पूरा एकदम हालत ख़राब हो जाएगा जाते जाते का। खटाक से 100 रुपया 27 रुपया कट चुका है। माया फेयर की तरफ यह रास्ता इधर से निकलेगा। अब जू पर पहुंच जाऊंगा तब दिखाऊंगा, इधर देखिए।